हेलो गाइस, वेलकम टू ओके कार। आज मेरे पास स्कोडा का फैबिया आया है। स्कोडा फैबिया पोलो। चेक लाइट कभी ऑन रहता है, कभी पीसी का लाइट आता है, कभी चेक लाइट ऐसे ब्लिंक होता है। सो इसको थरोली स्कैन किया। स्कैन करने के बाद में अब मुझे इसका रिपोर्ट में कोड जो दिख रहा है वो दिख रहा है P1356 P301 P1359 P0303। सो ये कोड है। अगर इंजन का कंडीशन देखेंगे आप लोग, वो मैं आपको दिखाता हूँ। सो इसे हम इंजन इंस्टॉल कंडीशन बोलते हैं। ये इंजन का कंडीशन है। इंजन इंस्टॉल कंडीशन मिस फायरिंग डिटेक्ट हो रहा है, गाड़ी में हंटिंग कर रहा है इसकी वजह से। तो अभी इसका जो सॉल्यूशन है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सो जो कोड आया था उस हिसाब से मैंने इसके तीनों स्पार्क प्लग मंगाए हुए हैं। स्पार्क प्लग VW ओरिजिनल ही है, फॉक्सवैगन के। स्पार्क प्लग चेंज कर देते हैं और इसका एक कॉर्ड केबल चेंज कर देते। कॉर्ड जो है अपना इसका इग्निशन कॉइल जो है वो डाल देता हूँ मैं। सो इग्निशन कॉइल डालने के बाद आपको रिजल्ट दिखा।